मौतों का आंकड़ा लगातार बढ़ता जा रहा है। 19 मासूमों की जान जा चुकी है। डॉक्टर साहब की पत्नी और इसमें सभी का अपना अपना एक योगदान है इस जघन्य हत्याकांड में। अब यहाँ पे क्या है कि फार्मासिस्ट था ही नहीं और डॉक्टर साहब ने एक बोल सकते हैं लालच था। अगर फार्मासिस्ट वहाँ पे मौजूद नहीं है फार्मेसी पे, तो फार्मेसी का शटर क्लोज होगा। ये नियम है, प्रावधान है। सबसे बड़ा सवाल तो यही है कि छिंदवाड़ा में एक व्यक्ति अपना सर्टिफिकेट लगा देता है, वो फार्मासिस्ट वहां का बन जाता है, लेकिन वो रहने वाला का हो, मुरैना का हो, ग्वालियर का हो। आपको जाना नहीं है, आप सिर्फ वहाँ जाइए, पूछिए उनसे कि मेरे फार्मेसी भी नहीं है, फार्मासिस्ट भी नहीं है मेरे पास और मुझे दुकान खोलनी है, मेडिकल खोलना है। आपको वो बड़ी सरलता से बोल देगा ठीक है, उसका एक नंबर होगा, वो नंबर बताएगा इतने हजार रुपये मुझे चाहिए, आप दे दीजिए। बाकी का हर चीज उसके पास है, डॉक्यूमेंट फार्मासिस्ट के उसके पास है। क्या डॉक्टर अकेले की गलती थी? अगर देखा जाए तो CDSCO नाम की जो संस्था है, जो ड्रग कंट्रोल का काम करती है, क्वालिटी एश्योरेंस का काम करती है, उसकी कोई भूमिका नहीं है। या मध्य प्रदेश में जो ड्रग कंट्रोलर है उनकी तरफ से उनकी कोई जिम्मेदारी नहीं बनी। डॉक्टर, फार्मासिस्ट, औषधि नियंत्रण बोर्ड, मैन्युफैक्चरिंग फार्मास्यूटिकल जो कंपनियां हैं उनका मैन्युफैक्चरिंग डिपार्टमेंट, ये इसमें दोषी हैं। मध्य प्रदेश में कफ सिरप पीने की वजह से बच्चों की मौत के मामले लगातार बढ़ते जा रहे हैं। ये घटना लगातार बहुत ज्यादा दुखदाई होती जा रही है, जिसके बाद मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री डॉक्टर मोहन यादव ने अलग अलग स्तर पर अफसरों को, अधिकारियों को सस्पेंड किया है, उनके ट्रांसफर किए हैं। इसी के साथ ही लगातार ड्रग अमला एक्टिव नजर आ रहा है। आज मध्य प्रदेश के अलग अलग फार्मेसीज पर, अलग अलग दवाई की दुकानों पर छापेमार कार्रवाई की जा रही है। कल नीमच में इसी प्रकार से मध्य प्रदेश के अलग अलग शहरों में प्रशासन की आंखें खुल गई हैं और वो ग्राउंड पर नजर आ रही हैं। इस विषय पर खास बातचीत करने हमारे साथ MP फार्मासिस्ट एसोसिएशन के प्रदेश मीडिया प्रभारी राजवीर त्यागी जी मौजूद हैं। आपका बहुत बहुत स्वागत है। राजवीर जी, सबसे पहले सवाल यही उठता है कि मौतों का आंकड़ा लगातार बढ़ता जा रहा है। 19 मासूमों की जान जा चुकी है। असल मायने में हत्यारे कौन कौन है? आयुध का सबसे पहले मैं बहुत बहुत धन्यवाद करूंगा। आप पूरी टीम लगातार देश हित में, राष्ट्र हित में, समाज हित में आवाज़ उठाते रहते हैं और ऐसे ऐसे मुद्दे लाते हैं जो समाज के हम जैसे दर्शकों को बहुत प्रिय हैं, और इस मुद्दे को भी प्रबलता से आप उठा रहे हैं, आपका बहुत बहुत धन्यवाद। ये जो पूरा मौतों का सिलसिला स्टार्ट हुआ है, उसमें पूरी एक चेन है, एक कड़ी है। किसी एक व्यक्ति विशेष को जिम्मेदार नहीं ठहरा सकते। सिस्टम पूरा करप्ट है और सिस्टम की पूरी खामियां हैं। ये वजह बनता जा रहा है कि लगातार ग्राफ बढ़ता जा रहा है। छोटे छोटे बच्चे जिन्होंने सिरप का सेवन पिया, उनकी किडनियां फेल हो गई हैं, उनके माता पिता, उनका क्या दोष था। तो ये पूरा एक सिस्टम है और सिस्टम को सुधार की अति आवश्यकता है। तो आपकी नजरों में जो रिपोर्ट निकलकर सामने आई है, तो असली गुनहगार कौन कौन है? इसका अगर उस हिसाब से अपन बात करें, देखा जाए तो पूरा मैन्युफैक्चरिंग से लेके, तो ये फार्मास्यूटिकल कंपनी जिसने मैन्युफैक्चर की सबसे बड़ी कल्प्रिट है। उसको अप्रूवल देने वाले अधिकारी तो औषधि नियंत्रण बोर्ड जो केंद्र से है और राज्य से भी संचालित होते हैं, तो वो इसके जिम्मेदार हैं। वहाँ उसके अधिकारी जिन्होंने उससे अप्रूवल दिया, और उसके बाद मैन्युफैक्चरिंग होने के बाद जब जिस व्यक्ति के पास आती है, तो वहाँ पे होलसेल का व्यवसाय जो व्यक्ति कर रहे थे, जो इस रिपोर्ट में आया है कि डॉक्टर साहब की पत्नी ही उसकी संचालिका थी और परिवार में ही पूरा मेडिकल स्टोर संचालित था, उसमें फार्मासिस्ट की एबिलिटी नहीं थी। तो इस तरह से पूरा चिकित्सक के द्वारा दवाई लिखी गई। तो ये पूरा एक तरह से पूरी चेन बनती है और इसमें सभी का अपना अपना एक योगदान है इस जघन्य हत्याकांड में। हत्याकांड में इसलिए कहूँगा क्योंकि
इस जहरीली दवाई से एक की नहीं अपितु चैन अभी बढ़ती जा रही है, संख्याएं बढ़ती जा रही हैं। अभी और न जाने कितने मासूम बच्चों की जान जाएगी और अभी आईसीयू में भर्ती हैं, है ना, वेंटिलेटर पे भर्ती हैं। प्रतिदिन अब समाचार सुन रहे हैं, देखने में आ रहा है कि एक दो संख्या बिल्कुल लगातार, जैसे कि छिंदवाड़ा में कुछ बच्चे भर्ती थे, उसके बाद बैतूल के लोग भी छिंदवाड़ा अपना इलाज कराने पहुंचे थे, फिर वहां से कुछ बच्चों को नागपुर शिफ्ट भी किया गया था, उनको भर्ती कराया गया था। और आज जो हाल फिलहाल में खबर आई थी कि नागपुर में भर्ती एक जो और बच्चा है उसकी भी जान चली गई है। कुल मिलाकर जो आपने बताया कि रिपोर्ट सामने आई है कि जो डॉक्टर है, डॉक्टर जिस दवाई को लिखता था उस दवाई कंपनी की मालिक जो है वो डॉक्टर की पत्नी थी। ये कंपनी के मालिक नहीं, अपितु ये वहां पे जो व्यवसाय कर रहे थे, होलसेल का जो लाइसेंस लिया हुआ है, तो होलसेल का लाइसेंस ज्योति सोनी जी के नाम से है। और सौरभ जैन करके जो व्यक्ति हैं वो वहां पे उनका लाइसेंस लगा हुआ था फार्मासिस्ट का, तो जबकि वो उपस्थित नहीं थे, मतलब किराए से। ये ड्यूअल एम्प्लॉयमेंट, मतलब ये भी एक जघन्य अपराध है कि आप कहीं और जॉब कर रहे हो, कुछ और व्यवसाय कर रहे हो, आपने अपनी फार्मेसी का जो लाइसेंस रहता है, जो पीसीआई में रजिस्टर्ड जिसका नंबर रहता है, वो आपने किराए से दे दिया है और आप उपस्थित नहीं हो। तो असल में ये पूरा सिस्टम क्या है कि सौरभ जैन का फार्मेसी का ये आपको ऐसा लग रहा होगा कि ये है क्या, पूरा एक तरह से मतलब पूरा मतलब क्योंकि यहाँ पर उनकी पत्नी मालिक थी, लेकिन लाइसेंस किसी और का लगा है। आपने कहा ये जघन्य अपराध भी, तो ऐसे समझाइए क्या है? ये इसमें प्रावधान रहता है फार्मेसी एक्ट में कि मेडिसिन का निर्माण और भंडारण और वितरण, मतलब मैन्युफैक्चरिंग से लेके वितरण तक का पूरा फार्मासिस्ट के द्वारा ही किया जाता है। और फार्मासिस्ट की अनुपस्थिति में अगर मेडिकल स्टोर की दुकान ओपन है तो वो अनुपस्थित रहेगा, तो वो भी उसका लॉक रहेगी, मतलब उसकी उपस्थिति में ही दवा का वितरण किया जाएगा। तो ये फार्मासिस्ट का रोल हो गया। अब यहाँ पे क्या है कि फार्मासिस्ट था ही नहीं, और डॉक्टर साहब ने एक बोल सकते हैं लालच था या जो भी कहें अपन, क्योंकि चिकित्सक का काम है मरीज आए, मरीज का इलाज करे, अच्छी दवाई लिखें, ताकि, और डॉक्टर को भी चाहता नहीं कि उसका पेशेंट इस तरह से इसके साथ में घटना हो। लेकिन कहीं ना कहीं अभी इस फार्मा फील्ड में या चिकित्सक समुदाय में ऐसे लोगों की भी प्रवृत्तियां और संख्या बढ़ती जा रही है कि कुछ लालच की वजह से वो सारा पूरा सिस्टम अपने हाथ में एक कंट्रोल करना चाहते हैं एक जगह। तो उसमें उन्होंने पूरा अपने परिवार तक ही पूरा सीमित रखा, और उसमें खुद ने कानून का उल्लंघन किया, अपने परिवार से भी कराया। उनकी पत्नी उसकी संचालिका थी मेडिकल की, और होलसेल का जो लाइसेंस लिया हुआ था, जो कि उनके मतलब जो उनका घर था निवास, उसके एड्रेस पे उनके भतीजे के द्वारा किया गया है। और फार्मेसी का लाइसेंस किराए से लिया गया है, अभी तो ये कोई इसमें संवैधानिक वो है ही नहीं। और उसने जो फार्मासिस्ट था उसने शपथ पत्र भी दिया होगा, तो शपथ पत्र भी झूठा हुआ, तो 420 का केस लगता है। ऐसे लोगों का तो लाइसेंस भी कैंसिल होना चाहिए, इनको जेल भी जाना चाहिए। तो कुल मिला के ये इस तरीके की संख्या क्योंकि काफी ज्यादा होगी। जब मैं सामान्य तौर पे कहीं जाता हूँ, आप भी निकलते हैं, दर्शक भी जाते होंगे, तो ये जरूरी नहीं है कि किसी मेडिकल स्टोर पर वहां उनका मालिक या फिर फार्मासिस्ट उस समय मौके पर मौजूद हो। नहीं, तो ये अगर फार्मासिस्ट वहां पे मौजूद नहीं है फार्मेसी पे, तो फार्मेसी का शटर क्लोज होगा। ये नियम है, ये नियम है, प्रावधान है फार्मेसी एक्ट में, प्रावधान है। बिना फार्मेसी एक्ट में सीधा सीधा उल्लेख है, अगर ऐसा होता है तो कानून अपराध है, उस पे उसको जेल होगी और लाइसेंस उसका कैंसिल होगा, चल ही नहीं सकती वो। तो ये उसका सीधा सीधा उल्लंघन होता है। फार्मासिस्ट को अपना बैच के साथ में एप्रिन पहन के अपनी फार्मेसी पे बैठना चाहिए, ताकि पेशेंट आए और पेशेंट वो जान सके कि इसमें से फार्मासिस्ट कौन है। और हम ये अभियान, हमारा संगठन है एमपी फार्मासिस्ट एसोसिएशन, ये लगातार इसको समय समय पर उठाता रहा है। हमारा सिर्फ एक ही मूल उद्देश्य रहता है, लोगों के स्वास्थ्य की चिंता, उन अवेयर करवाना कि पेशेंट अगर आता है तो उसको कम से कम फार्मासिस्ट का पता होगा तो पूछेगा
मेडिसिन के बारे में उसको साइड इफेक्ट बताएगा फार्मासिस्ट, उसके क्या क्या रोल हैं, किससे लेना है, पानी से लेना है, दूध से लेना है, खाली पेट लेना है और कब नहीं लेना है, एंड ड्रग के इंट्रा काउंटर इंटीग्रेशन जो होते हैं वो उसके किसके साथ में, जैसे पानी के साथ में कोई दवाई ली या दूध के साथ नहीं ले सकते हैं। तो ये सब चीजें फार्मासिस्ट ही बता पाता है और उसकी अनुपस्थिति में फार्मेसी क्लोज होनी। लेकिन सबसे बड़ा सवाल तो यही है कि छिंदवाड़ा में एक व्यक्ति अपना सर्टिफिकेट लगा देता है, वो फार्मासिस्ट वहां का बन जाता है, लेकिन वो रहने वाला का हो, मुरैना का हो, ग्वालियर का हो, तो ये कैसे संभव है, कैसे बन जाते हैं, ये कहां से इन लोगों की कनेक्टिविटी बन जाती है? ये एक पूरा एक तरह से ये ग्रोह है, सिंडिकेट है पूरा। सिंडिकेट है। और इवन आप अगर जाओगे मार्केट में देखोगे 50% फार्मेसी ऐसी संचालित है। पूरा भोपाल में आप जाओगे देखोगे तो समझ में आएगा, पूरे प्रदेश में ऐसी ही हालत है। उसमें पूरा ये शुरू से अगर देखा जाए तो इसमें ड्रग डिपार्टमेंट की बहुत बड़ी खामी है, क्योंकि वो लोग समय समय पर चेकिंग नहीं करते हैं, सख्ती से कानून का पालन नहीं करवाते हैं। तो उनके पास भी उनका जो भी रहता है उस हिसाब से वो अगर चेकिंग करने नहीं निकलते हैं तो यहाँ पर पूरा उल्लंघन होता है। फिर उसमें कुछ दलाल व्यक्ति जो रहते हैं, वो व्यक्ति आपको जाना नहीं है, आप सिर्फ वहाँ जाइए, पूछिए उनसे कि मेरे फार्मेसी भी नहीं है, फार्मासिस्ट भी नहीं है मेरे पास और मुझे दुकान खोलनी है, मेडिकल खोलना है। आपको वो बड़ी सरलता से बोल देगा ठीक है, उसका एक नंबर होगा, वो नंबर बताएगा इतने 1000 रुपए मुझे चाहिए, आप दे दीजिए, बाकी का हर चीज उसके पास है, डॉक्यूमेंट फार्मासिस्ट के उसके पास है, दुकान का कितना होना चाहिए वो पूरा लेआउट उसका उसके पास है, सब कुछ उसके पास, आपको कहीं नहीं जाना, सिर्फ उसको एक रकम दे दीजिए और आपका लाइसेंस बन के घर आ जाएगा। आप सोचिए कितनी बड़ी खामी है सिस्टम की कि इस तरह से अगर चलेगा तब ऐसी घटनाएं होती रहेंगी। और ये एक घटना नहीं है, पहले भी कई घटनाएं ऐसी सामने आई हैं और अगर इसी तरह से स्वास्थ्य विभाग या सरकार नहीं चेतेगी तो फिर और भी बड़ी बड़ी घटनाएं सामने। मतलब अगर मैं चाहूं कि मैं एक मेडिकल स्टोर खोलूं तो उस दलाल के पास पहुंचूं और पहुंचने के बाद मैं ये बोलूं कि मैं दवाई की दुकान खोलना चाहता हूं और मेरे पास कोई कागज नहीं है, ना मेरे पास कोई फार्मेसी की डिग्री है, तो भी खोल सकता हूं? बिल्कुल बिल्कुल आराम से खोल सकते हो। मतलब मैं बता रहा हूँ ना कि उनका एक नंबर है, नंबर आप ओके कर दोगे, वो उनको उतना अमाउंट पहुंच जाएगा, पैसा पहुंच जाएगा, आपका घर पहुंच जाएगा, आपका लाइसेंस बन के, आपको कुछ करने की जरूरत नहीं है। और जबकि रिश्वत देना रिश्वत लेना दोनों पाप बोले जाते हैं, और लेकिन ये डिपार्टमेंट की इतनी बड़ी खामी है कि और इसी वजह से ये मैन्युफैक्चरिंग होके यहाँ तक आई है, ऐसे नहीं आ गई है। ये जो पूरा सिलसिला यहाँ से शुरू हुआ है मैन्युफैक्चरिंग से लेके और इवन चिकित्सक से लेके केमिस्ट और होलसेल से लेके पेशेंट तक जाने तक, ये पूरा एक सिस्टम है, वो सिस्टम पूरा करप्ट हो चुका है। इसको सुधारने की आवश्यकता है। सख्ती से कानूनों का जो उल्लंघन हो रहा है, सख्ती से कार्रवाई होनी चाहिए। सरकार को सचेत हो जाना चाहिए। अभी बहुत समय बीत गया, तब जाके कहीं ना कहीं सरकार को अब लग रहा है कि ये तो देर हो गई काफी। जब लोगों में जागृति आई है, आपने ये सब मुद्दा उठाए हैं पूरे, तब जाके कहीं लग रहा है कि अब लेकिन पता नहीं खास क्या बात होगा। और नजर आती है कि इस घटना को लगभग आज 43वां दिन है। जब पहला मामला सामने आया था उसके बाद आज 43वां दिन है, तब जाकर के कुछ एक्शन समझ में आ रहा है। मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री डॉक्टर मोहन यादव भी छिंदवाड़ा गए थे, वहां पर परिजनों से बातचीत की, पीड़ितों से बातचीत की, लेकिन अभी भी किसी स्वास्थ्य मंत्री हो या फिर राज्य स्वास्थ्य मंत्री हो या फिर कोई सचिव हो या फिर जो उनके प्रशासनिक अधिकारी हो, उनकी तरफ से किसी प्रकार की कोई प्रतिक्रिया, कोई बयान सामने नहीं आया है कि जो सिंडिकेट की आप बात कर रहे हैं वो सिंडिकेट कितना खतरनाक हो सकता है, उस सिंडिकेट के कितने नुकसान हो सकते हैं। अभी तो 19 लोगों की जान गई है, 19 बच्चों की, मासूमों की, खेलते खेलते। कल एक बच्ची की वीडियो आई थी, वो भगवान गणेश जी की आरती कर रही थी और अचानक से उसका स्वास्थ्य बिगड़ता है, वो भर्ती होती है, अपनी जान गंवा देती है। तो इस प्रकार की ऐसी कैसी घटनाएं और बढ़ सकती हैं। ये सिंडिकेट कितना बड़ा है और उसमें ये जो प्रशासनिक अधिकारी है, ये जो अमला है जो पूरी ऊपर से बैठ के वॉच करने का काम करता है, उसकी कितनी बड़ी लापरवाही है। ये लापरवाही तो उनकी है ही, और अगर ये नहीं चेतेंगे तो ये तो और बढ़ता जाने वाला है, क्योंकि ये मेडिसिन, ये स्वास्थ्य विभाग का एक जो हिस्सा है, वो बिना मेडिसिन के चिकित्सा विभाग का पूरा हो ही नहीं सकता, मतलब अधूरा है। तो चिकित्सक और फार्मासिस्ट,
ये मिलके पूरा एक स्वास्थ्य विभाग को एक शब्द को या इस विभाग को पूरा एक करते हैं। अगर स्वास्थ्य अमला नहीं चेतेगा या सरकार नहीं जागेगी और ड्रग डिपार्टमेंट जो ड्रग इंस्पेक्टर हैं वो अगर नियमित रूप से अगर वो चेकिंग पे या सख्ती से इस कानूनों का पालन नहीं करवाएंगे तो ये ऐसी घटनाएं बढ़ती जाने वाली हैं। और इसको सिर्फ और सिर्फ हम सब लोग जागरूक कर सकते हैं पेशेंट को कि समाज में एक अवेयरनेस लाएं, जाके पेशेंट जाके मेडिकल पे पूछे कि भाई आपका दुकान पर फार्मासिस्ट कौन है। जो हमारे संगठन की महत्वपूर्ण टैगलाइन है, जो पंच लाइन है, जहां दवा वहां फार्मासिस्ट, ये हम नहीं बोलते, ये कानून बोलता है। हम उसी कानून का पालन करवाने के लिए संघर्षरत हैं। हम माननीय उप मुख्यमंत्री से मिले, स्वास्थ्य मंत्री से मिले, हम समय समय मिलते रहते हैं, ये डिमांड करते रहते हैं। हमने उनको पहले भी चेताया था कि फार्मेसी एक्ट का कड़ाई से पालन होना चाहिए। फार्मासिस्ट उपलब्ध हो ऐसी सुनिश्चितता करने के लिए अपने पूरे अमले को धरातल पर उतारा जाए, कठोर कार्रवाई हो, चेकिंग हो प्रतिदिन, और पेशेंट में एक आम जनता में जो हमारा संगठन करता है अवेयरनेस का प्रोग्राम लाना चाहिए। जैसे पेशेंट जब जाता है डॉक्टर से पूछता है तो डॉक्टर की डिग्री देख के ही हम जाते हैं उसके पास कि किस स्पेशलिटी का डॉक्टर है, कौन सी बीमारी है, हमें तब वहां जाते हैं। अब चूंकि यहाँ पे आपने डॉक्टर की बात की है, डॉक्टर को सस्पेंड कर दिया गया है। जो चिकित्सक था, शासकीय चिकित्सक था, जो अपनी खुद की क्लिनिक चलाता था, उसके बाद इलाज किया गया। क्या डॉक्टर अकेले की गलती थी? क्या इन पूरी हत्याओं में सिर्फ डॉक्टर अकेला जिम्मेदार है? अगर देखा जाए तो CDSCO नाम की जो संस्था है, जो ड्रग कंट्रोल का काम करती है, क्वालिटी एश्योरेंस का काम करती है, उसकी कोई भूमिका नहीं रही। या मध्य प्रदेश में जो ड्रग कंट्रोलर है उनकी तरफ उनकी कोई जिम्मेदारी नहीं बनती? नहीं, जिम्मेदारी तो उनकी ही बनती है। CDSCO जो केंद्रीय औषधि नियंत्रण संगठन है, वो उसका पूरा जिम्मेदारी तो उसी की बनती है। लेकिन इसमें केवल चिकित्सक को अपन दोषी ठहराएं वो सही नहीं है, क्योंकि चिकित्सक की भूमिका एक रहती है कि पेशेंट आएगा, उसको डायग्नोसिस करके उसको प्रिस्क्राइब करना है, कौन सा मॉलिक्यूल लिखना है, कौन सा मेडिसिन लिखना है। तो उसका अकेले का ये नहीं है कि भाई उसको सस्पेंड करके और पूरा भार उसी के ऊपर डाल दिया जाए कि नहीं आप यू कल्प्रेट हो। ये पूरा चेन है। हाँ, इसमें इतना जरूर है, लेकिन डॉक्टर को जब पेशेंट के लिए अगर वो प्रिस्क्राइब कर रहे हैं मेडिसिन, तो उनको ये देखना चाहिए कि दवा की गुणवत्ता क्या है, दवा किस कंपनी की है, कितनी पुरानी, और ऐसा तो है नहीं कि आज के समय पता नहीं हो। और जबकि ये तो साफ साफ जाहिर हो रहा है इसमें तो लालच एक की तरह, मतलब उसका, क्योंकि भंडारण आप कर रहे हो, फार्मासिस्ट है नहीं है, आपके पूरे परिवार का मतलब होलसेल का लाइसेंस आपके पास है, ये मेरे पास प्रूफ है, पूरा मैं लेके आया हूँ। उनके पास लाइसेंस, उनका ये जो लिखा हुआ है रिटेल सेल्स एंड ड्रग लाइसेंस, ज्योति सोनी, ठीक है, ये इनकी पत्नी है, ये उनकी पत्नी है, और ये इनके राजेश कुमार सोनी, ये होलसेल का लाइसेंस है इनके नाम, और एड्रेस जो इनका दिया हुआ है वो इनके घर का मतलब निवास। और ये जो फार्मासिस्ट हैं सौरभ जैन, जो ये DI की रिपोर्ट है ड्रग इंस्पेक्टर की, वो जब वहां गए अनुपस्थित पाया गया। मतलब ये व्यक्ति यहाँ रहता ही नहीं है। इसकी जो आप बता रहे रहने वाले हैं, ये मतलब दूसरी जगह रहते हैं, रहने वाले आसपास के ही रहे होंगे। इसमें जो एड्रेस दिया है वो चूंकि डॉक्टर का ही एड्रेस दिया हुआ है, मतलब गोलमाल देखो, और इनको ये लाइसेंस भी मिल गया है। तो आप फिर बोलेंगे कि मतलब कि चिकित्सक की कोई भूमिका नहीं है। जैसे कई बार हम डिबेट में देखते हैं, कई चिकित्सक इस विषय को उठाते हैं कि नहीं, चिकित्सक की भूमिका नहीं है, हमारा काम है मेडिसिन लिखना, नहीं तो हम लिखेंगे नहीं। आपका काम सिर्फ मेडिसिन लिखना नहीं है। क्या इसी प्रकार की क्वालिटी की मेडिसिन आप अपने बच्चों को अपने परिवार में देते हो? नहीं देते हो। तो जब आप अपने परिवार में देते हो तब क्वालिटी देखते हो कि कौन सी क्वालिटी है, कौन सी मेडिसिन है, उसकी हर चीज की जांच परख करके देते हैं। तो फिर दूसरे बच्चे, क्या वो बच्चे नहीं है? तो उन पे भी कम से कम ये देखना चाहिए कि क्वालिटी आप उनको दे रहे हो कि नहीं दे रहे हो क्वालिटी की मेडिसिन। तो ये पूरा डॉक्टर, फार्मासिस्ट, औषधि नियंत्रण बोर्ड, जो ड्रग डिपार्टमेंट, मैन्युफैक्चरिंग फार्मास्यूटिकल जो कंपनियां हैं उनका मैन्युफैक्चरिंग डिपार्टमेंट, ये इसमें दोषी हैं। इसमें केंद्र सरकार जो अब जागी है, माननीय सुश्री
प्रधानमंत्री जी से ये अनुरोध है, हालांकि वो बहुत सेंसिटिव और बहुत ही जो देश को इतना मतलब देश के प्रति हमेशा ऐसा भाव रखते हैं कि दिनों रात काम करते रहते हैं। अब उनको शायद ये उनके तक ये मैसेज पहुंचा है ऐसे बच्चों, तो वो भी सख्ती से अभी दिशा निर्देश दिए हैं, लेकिन ये सिर्फ एक दिन का नहीं होना चाहिए। और प्रदेश की सरकार से भी अनुरोध है कि ये 4 दिन तक सिर्फ एक आंदोलन बन के नहीं रह जाए, ये सतत आंदोलन हो और स्वास्थ्य विभाग का पूरा अमला चाक चौबंद होना चाहिए, उनके पास सख्ती से कानून का पालन कराएं और ये पूरा सतत चलता रहना चाहिए ताकि ऐसी घटनाएं दोबारा से न हो। ये जो क्वालिटी की बात आप कर रहे हैं कि दवाइयाँ इस क्वालिटी की हैं, क्वालिटी में समस्या आती है, तो ये चेक कैसे होती है और इनकी सप्लाई का माध्यम क्या होता है? चेकिंग के लिए जैसे अलग अलग लैब भी है, प्रदेश में है लैब या केंद्र की लैब है, तो पूरे भारत देश में है, अपने 9 मध्य प्रदेश में है, तो वहाँ से चेकिंग होती है बीच बीच में। जब शासन प्रशासन चाहता है तो मेडिसिन को वहाँ लैब में भेजता है। कुछ प्राइवेट संस्थान जैसे मैन्युफैक्चरिंग करवाते हैं, थर्ड पार्टी मैन्युफैक्चरिंग होती है, तो वो वहाँ से मैन्युफैक्चरिंग करवाने के बाद उनका खुद जब परचेज करते हैं तो उसकी क्वालिटी को चेक करवाते हैं एक बार, और अगर उनके उस पायदान पे खरी उतरती है तो उसको एक्सेप्ट करते हैं, नहीं तो कंपनी से वो वापस कर देते हैं। नहीं तो जब तमिलनाडु में ये दवाई बनी उसके बाद डायरेक्ट छिंदवाड़ा आती है, बिकनी शुरू हो जाती है, तो तमिलनाडु से लेकर मध्य प्रदेश में आने तक दवाई के बीच में कोई बैरियर नहीं होते चेकिंग करने के कि ये दवाई सही है कि गलत है? क्योंकि तमिलनाडु सरकार ने ही इस बात की पुष्टि की है कि ये दवा जो है वो जहर का रूप है, बिल्कुल जहर के तौर पर काम करेगी, डायरेक्ट किडनी पर असर करेगी। तो तमिलनाडु से लेकर मध्य प्रदेश में जब इस दवाई की एंट्री हुई तो उसके बीच में कोई बैरियर नहीं थे क्या चेक करने के लिए? यही तो विडंबना है, बैरियर है, सरकार के सब प्रावधान है। कोई भी मेडिसिन अगर वहां आएगी किसी भी स्टेट में, उसके बैच नंबर होते हैं और बैच नंबर के हिसाब से किस स्टेट में कौन सा बैच जा रहा है, ये सारी चीजें रहती हैं। लेकिन जब भ्रष्टाचार चरम पर हो तो सारे बैरियर और सारे रूल रेगुलेशन कानून सब दिलकरार कर दिए जाते हैं। यहाँ का जो औषधि नियंत्रण बोर्ड है और स्टेट का, अगर यहाँ पे मेडिसिन आ रही है तो ये फूड एंड ड्रग डिपार्टमेंट का जिम्मेदारी बनती है कि कौन कौन सी मेडिसिन, कौन कौन सी फार्मास्यूटिकल कंपनी है जो यहाँ सेल्स एंड मार्केटिंग का काम व्यवसाय कर रही है, या मैन्युफैक्चरिंग का। मैन्युफैक्चरिंग होता तो अलग भी आते, वो तो दूसरी स्टेट में मैन्युफैक्चरिंग होके आ रही है। तो ये इनकी जिम्मेदारी बनती है भाई कि यहाँ पे ये मेडिसिन आ कैसे, ये अगर आई है उसने कोई अप्रूवल लिया है कि नहीं, अप्रूवल दिया तो इन्होंने दिया होगा, तो इस बीच में आपने ऐसा क्या किया, कंपनी ने लेन देन करके क्या आपने उसको अलाउ किया, तभी तो इतना बड़ा कांड हुआ। तो ये पहला पायदान यही है। और अभी कल जिस प्रकार से सख्ती सरकार ने की है, इसको उससे पहले अगर ऐसा किया होता तो ये घटनाएं नहीं होती। अब कल सरकार ने काफी एक्शन लेते हुए सस्पेंड किए, ट्रांसफर किए, तो ये अगर निरंतर होता, पहले से अगर चीजें होती तो ये इतने बच्चों की जान नहीं जाती। बस यही कहना है हमारा तो कि कम से कम ये रेगुलर चलता रहे और मासूम बच्चों की जान और न जाए। सारी मेडिसिन पे गवर्नमेंट में जो सप्लाई होती है उनकी भी क्वालिटी बहुत अच्छी नहीं है, लोग बाग बोल नहीं पाते हैं, सरकार में बैठे रहते हैं, लोगों को शॉर्टकट से वहाँ जाते हैं लोग और टेंडर लेते हैं, और टेंडर लेने के बाद अपनी मेडिसिन को खपा देते हैं। और एक और खास बात है कि जब आप किसी सरकारी अस्पताल में जाएंगे और वहां पर अगर आपको एक कप सिरप चाहिए है तो वहां बैठे डॉक्टर सिर्फ एक ही कंपोनेंट, एक ही ड्रग का जो है वो कप सिरप दी जाएगी आपको। अगर आपको कैसी सूखी खांसी चल रही हो, कफ वाली खांसी चल रही हो, कोई भी समस्या आ रही हो तो एक ही प्रकार की कप सिरप दी जाएगी। अब उसमें भी क्या है कि कुछ कमियां हैं इस वजह से, क्योंकि डॉक्टर के पास एक लिमिटेशन रहती है, उनके पास मॉलिक्यूल की लिस्ट है, इतना मॉलिक्यूल टेंडर होने के बाद हॉस्पिटल में आया है, तो अब उनको कुछ ना कुछ तो पेशेंट के लिए लिखना रहेगा कि मेडिसिन अगर ऑप्शन में कौन सी है। ये सबसे पहले तो बहुत अच्छी कोई मॉलिक्यूल है वो लिखेंगे, अगर नहीं है और उसका अगर स्टॉक नहीं है अपने पास हॉस्पिटल में, चूंकि हॉस्पिटल की लिखनी है उनको, तो फिर वो दूसरा नंबर का चुनते हैं कि इसके स्थान पर कौन सी मेडिसिन दें तो ये उसमें बीमारी में सहयोग करेगी। फिर तीसरा चुनते हैं, तो ये डॉक्टर के लिए असमंजस की स्थिति होती है
तो इसमें भी अपना एक सिस्टम फेल्यूर होता है। भाई आपके पास गवर्नमेंट ने अगर फ्री का ये मेडिसिन उसमें रखी है तो पूरा मॉलिक्यूल होने चाहिए, नहीं होते तब डॉक्टर को ये सब करना पड़ता है। लेकिन दिक्कत क्या होती है, उसकी क्वालिटी जो है, वो क्वालिटी अगर ठीक नहीं है तो आप एक तरह से अपने लिए वो दवा नहीं ले रहे हो, जहर ले रहे हो, क्योंकि उसका साइड इफेक्ट भी रहता है और आपके किडनी का प्रॉब्लम हो सकती है, आपको लीवर की प्रॉब्लम हो सकती है, आपको हार्ट की प्रॉब्लम हो सकती है। तो इसलिए क्वालिटी अच्छी होनी चाहिए और कौन कौन से मॉलिक्यूल, चूंकि अभी वो तो सरकार का नियम है, तो मॉलिक्यूल के हिसाब से डॉक्टर को प्रिस्क्राइब करना पड़ता है वहां पे, तो उस हिसाब से करते हैं। लेकिन क्वालिटी अगर अच्छी नहीं होती है तो उसके रिजल्ट अच्छे नहीं मिलते हैं। इसीलिए लोग प्राइवेट कंपनियों की, स्टैंडर्ड कंपनियों के ब्रांड की तरफ भागते हैं। कुल मिलाकर यहाँ दो चीजें स्पष्ट हुई हैं, जो 19 बच्चों की, 19 मासूमों की जान गई है और लगातार अभी खुलासे और होने अभी बाकी है। तो उनमें दो बातें समझ में आ रही हैं। पहली बात तो यह कि एक सिंडिकेट काम कर रहा है, जहां पर आप अगर 8वीं क्लास पास हैं, आप अनपढ़ हैं, तो भी बड़े आराम से मेडिकल की दवाई की दुकान खोल सकते हैं। तो वहीं दूसरी तरफ जब डॉक्टर की बात सामने आई है कि यहां पर जो कागज दिखाए गए हैं, ये कागज है जो कि जिला प्रशासन के द्वारा प्रेषित किए गए हैं, जहां पर बहुत बड़ा एक गड्ढा नजर आ रहा है। डॉक्टर जिनका नाम प्रवीण सोनी है, जिनके द्वारा इन बच्चों का इलाज किया गया है, दरअसल जिस दवाई को उन्होंने लिखा था, उस दवाई का जो मालिक है, या फिर कहा जाए कि उस दवाई के जो होलसेलर है, वो उन्हीं के भतीजे, जिनका नाम राजेश सोनी है, और उस दवाई की रिटेलर मतलब मेडिकल की दुकान ज्योति सोनी के नाम से चलाई जा रही थी, जो कि प्रवीण सोनी की पत्नी है, और फार्मासिस्ट के नाम पर सौरभ जैन का लाइसेंस लगा हुआ था और सौरभ जैन मौके पर मौजूद नहीं थे। और इस प्रकार से पूरे मध्य प्रदेश में न जाने कितनी दवाइयां, कितने व्यापारी, कितने डॉक्टर्स पूरा का पूरा सिंडिकेट चला रहे हैं। उनकी यहीं से दवाइयां बेची जा रही हैं, उनकी माध्यम से ही दवाइयां खरीदी जा रही हैं, उन्हीं के माध्यम से दवाइयां लिखी जा रही हैं। तो बहुत बहुत धन्यवाद राजवीर जी का। आज हम आभारी हैं कि लगातार उनका संगठन स्वास्थ्य के क्षेत्र में लगातार आवाज उठा रहा है और जिस प्रकार से अनियमितताएं हैं उनको दिखाने की कोशिश कर रहा है। आप जुड़े रहिए हमारे साथ, देखते रहिए आयुध। आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। हम फेसबुक, इंस्टा, यूट्यूब, ट्विटर हर जगह मौजूद है। आपका बहुत बहुत धन्यवाद। लगातार जुड़े रहने के लिए आयुध को सब्सक्राइब जरूर करें।